एक समय की बात है, एक गांव में ढेर सारे मुर्गी रहते थे। गांव के बच्चे ने किसी एक मुर्गी को तंग कर दिया था। मुर्गी परेशान हो गया। उसने सोचा अगले दिन सुबह मैं आवाज नहीं करूंगा, सब सोते रहेंगे तब मेरी अहमियत सबको समझ में आएगी और मुझे तंग नहीं करेंगे। मुर्गी अगले सुबह कुछ नहीं बोला। सभी लोग समय पर उठकर अपने अपने काम में लग गए। इस पर मुर्गी को समझ में आ गया कि किसी के बिना कोई काम नहीं रुकता। मोरल ऑफ द स्टोरी, घमंड नहीं करना चाहिए। आपकी अहमियत लोगों को बिना बताए पता चलता है।